नमस्कार, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आप देख रहे हैं पीएमई विद्या चैनल, चैनल नंबर 10 और एनसीईआरटी का ऑफिशियल यूट्यूब चैनल। आई एम रेणु भट्ट विद यू ऑल। और आप सभी को हम बता दें कि इस सेशन में हम बात करने वाले हैं 10th स्टैंडर्ड के सोशल साइंस के स्टूडेंट्स के लिए। और आज का हमारा टॉपिक है डेवलपमेंट यानी कि विकास। और विकास की अगर हम अवधारणा की बात करें, विकास की डेफिनेशन की बात करें, तो जो डेफिनेशन एक व्यक्ति के लिए है, क्या वो डेफिनेशन और अवधारणा सभी पर लागू हो सकती है, इसके बारे में विस्तार से हम जानकारी लेंगे अपने एक्सपर्ट से जो हमारे साथ जुड़ चुके हैं। लेट्स मीट हिम। आप हैं श्री शंकर प्रसाद शाह, आप पीजीटी इकोनॉमिक्स हैं, केंद्रीय विद्यालय नंबर 2 कोलाबा मुंबई से। सर, आपका बहुत बहुत स्वागत है। अपने सभी देखने वालों को बता दें कि टॉपिक हमने आपके साथ शेयर कर लिया है, अब समय है कि आप इस प्रोग्राम में पार्टिसिपेट करें, क्योंकि ये प्रोग्राम आपके लिए है और लाइव फोन इन प्रोग्राम है, और आपका पार्टिसिपेशन हमारे लिए बहुत जरूरी हो जाता है। अपनी सभी क्वेरीज और सवालों के साथ आप हमसे कनेक्ट कर सकते हैं हमारे टेलीफोन नंबर पर जो है 8800440559, या फिर आप हमें ईमेल कर सकते हैं हमारे ईमेल एड्रेस पर जो है dth.class10@cit.nic.in। और अगर आप हमसे लाइव स्ट्रीमिंग के थ्रू जुड़े हैं यानी कि एनसीईआरटी ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पर हैं, तो लाइव चैट बॉक्स पर जाके अपना कमेंट ड्रॉप करेंगे। इन तीनों ही तरीकों से आप हमसे जुड़ सकते हैं और अपनी सभी क्वेरीज, सभी सवाल हमारे एक्सपर्ट के साथ साझा कर सकते हैं। तो विदाउट वेस्टिंग मच ऑफ आवर टाइम, सर, लेट्स बिगिन दिस सेशन। और सबसे पहले हम आपसे डेवलपमेंट के बारे में जानना चाहेंगे कि डेवलपमेंट क्या है और इसके मेन कैरेक्टरिस्टिक्स क्या क्या होते हैं। Love and affection, and namaskar to all the viewers of PM Vidya Channel. Today we are going to discuss about the development for class 10th students. What is development? Right. Development is a process of economic and social advancement in terms of the quality of human life. We can say development is a process of improvement and changes required for better living and existence. We can also say about the development, development is a growth of economy along with the improvement in the quality of life of the people, like health, education, etc. Different people have different development growth. So let us take an example. For landless rural laborers, the development goal is different for others. Landless rural laborers wants better wages, more days of work, local school for children, no social discrimination. But coming to farmers who depends only on rain for growing crops, they want adequate rainfall and irrigation facilities. Coming to prosperous farmers from Punjab, Punjab के जो समृद्ध किसान हैं, उनके लिए development goal क्या है? The development goal of prosperous farmers from Punjab is a high price of their crops, high family income, and they want hard working and cheap laborers. Rural women from land owning families, she wants share in family land holdings, respect, dignity and quality education for the children. For urban unemployed youth, obviously he wants employment and job security. For a girl from rich urban family, she wants safe and liberal environment, studies abroad, and brother should contribute. For a boy from rich urban family, he wants carefully life and studies abroad. For Adivasi from Narmada Valley, they want small check dams or tanks, and they want no huge dam construction. But coming to industrialist, industrialist wants more dams and more electricity. So we can see easily these goals are conflicting to each other. So, conflicting goals are, for prosperous farmers from Punjab, अगर हम देखें तो इनका development goal है hard working and cheap laborer. दूसरी ओर अगर landless rural laborer को देखें, वो चाहते हैं better wages, यानी कि हम conflict कर रहा है, एक तरफ cheap laborer prosperous farmer from Punjab चाहते हैं,
दूसरी ओर जो लेस रूरल लेबरर है वह बेटर वेजेस चाहते हैं। ए बॉय फ्रॉम रिच अर्बन फैमिली वो केयर फ्री लाइफ चाहते हैं, जबकि ए गर्ल फ्रॉम रिच अर्बन फैमिली वो चाहते हैं कि जो उनके भाई हैं ब्रदर्स शुड कंट्रीब्यूट इन देयर वर्क। आदिवासी फ्रॉम नर्मदा वैली वो चाहते हैं कि नो ह्यूज डैम कंस्ट्रक्शन नहीं होना चाहिए, और दूसरी ओर चाहते हैं कि नहीं अधिक से अधिक डैम बनना चाहिए और जिससे कि अधिक से अधिक इलेक्ट्रिसिटी हम जनरेट कर सके। तो ये डेवलपमेंट आर कंप्लीटिंग टू ईच अदर। नाउ कमिंग टू कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ द डेवलपमेंट, जो हम लोगों ने डेवलपमेंटल को देखा उससे उसके आधार पर के क्या इसकी विशेषताएं सामने आती हैं। जैसा मैडम ने भी पूछा कि व्हाट आर द कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ द डेवलपमेंट, तो हम देखते हैं कि डिफरेंट पीपल हैव डिफरेंट डेवलपमेंट गोल्स। अलग अलग जो व्यक्ति हैं उनके अलग डेवलपमेंट के मायने उनके लिए अलग अलग है, उनका उद्देश्य अलग अलग है। व्हाट मे बी डेवलपमेंट फॉर वन मे नॉट बी डेवलपमेंट फॉर अदर। ये कोई जरूरी नहीं कि एक व्यक्ति के लिए जो डेवलपमेंट का जो क्राइटेरिया है जो वो मानते हैं कि ये चीज होना चाहिए उनके लिए वो डेवलपमेंट माना जाएगा, दूसरे के लिए वही हो, ये जरूरी नहीं है। Sometimes it may be even destructive for others. जैसे हमने एग्जाम्पल लिया आदिवासी फ्रॉम नर्मदा वैली का और इंडस्ट्रियलिस्ट का, कि आदिवासी चाहते हैं कि ह्यूज डैम ना बने जिससे उनके जमीन उनकी प्रॉपर्टी उसके नहीं चला जाए, और दूसरी ओर चाहते हैं इंडस्ट्रियलिस्ट ने बड़े बड़े डैम बने अधिक से अधिक इलेक्ट्रिसिटी पैदा हो। तो इस प्रकार से वो ये मानते हैं कि अगर बड़े बड़े डैम बनेंगे तो उनके जमीन उनके प्रॉपर्टी चले जाएंगे उसके अंतर्गत, तो उनके लिए ये डिस्ट्रक्टिव एक तरह से हो जाता है। फॉर डेवलपमेंट People look at mixed goal. Income is the most important component of the development. Lekin only income is not the measure of the development. So, but along with income, people also seek equal treatment, freedom, good health, peace, security, and respect of others. So, income के साथ साथ अगर ये सारी चीजें व्यक्ति avail करते हैं मिलता है तो वही मायने में development है। जी सर, यहाँ पर मैं आपसे जानना चाहूँगी, जैसे आपने कहा कि और हम जानते हैं कि विकास की जो अवधारणा है वो वैरी करती है पर्सन टू पर्सन, यहाँ पर अगर हम ह्यूमन डेवलपमेंट की बात करें और उसके बारे में हम आपसे जानना चाहें कि क्या चीज़ है जो ह्यूमन डेवलपमेंट सबसे ज़्यादा कॉन्ट्रीब्यूट करती है, तो उसके बारे में कुछ बताइए सर। अभी हम आ जाएंगे ह्यूमन डेवलपमेंट पर, क्योंकि जब क्राइटेरिया में आएंगे मैडम, जब क्राइटेरिया में आएंगे कि वर्ल्ड बैंक और यूएनडीपी का क्या क्राइटेरिया है, तो उसमें ह्यूमन डेवलपमेंट आ जाएंगे। एक दो स्लाइड के बाद उस पर हम आ जाएंगे। इनकम एंड अदर गोल्स, इनकम का मायने क्या है, नेशनल इनकम, व्हाट इज द नेशनल इनकम, द टोटल मनी वैल्यू ऑफ फाइनल गुड्स एंड सर्विसेज प्रोड्यूस्ड बाय रेजिडेंट्स ऑफ ए कंट्री ड्यूरिंग ए ईयर इज नोन एज नेशनल इनकम। जिस कंट्री का नेशनल इनकम ज्यादा होता है, एक सीलिंग बना दिया जाता है, उस सीलिंग से ज्यादा है डेवलप्ड है, उस सीलिंग से नीचे है अंडर डेवलप्ड है, लेस डेवलप्ड है, इस तरह से। तो एनएनपीएफसी इज इक्वल टू एनडीपीएफसी प्लस एनएफआईए, अगर इसको हम क्रॉस में देखना चाहें, जीएनपीएफसी इज इक्वल टू जीडीपीएफसी प्लस एनएफआईए। एनएफआईए मतलब नेट फैक्टर इनकम फ्रॉम अब्रॉड, जीडीपी ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट एट फैक्टर कॉस्ट, एंड जीएनपी ग्रॉस नेशनल प्रोडक्ट एट फैक्टर कॉस्ट। इनकम एज ए मेजर ऑफ डेवलपमेंट, क्या इनकम डेवलपमेंट का मेजर हो सकता है, और अगर हो सकता है इसके आधार पर इस मैप में हम देखते हैं जितने भी पिंक कलर दिखाए गए हैं इस वर्ल्ड मैप में, जितने भी कंट्रीज का पिंक कलर दिखाए गए हैं, ये सभी के सभी इनकम के आधार पर एडवांस कंट्री है, और जो हल्का ब्लू कलर में दिखाया गया है वो ट्रांजिशन कंट्री है, मतलब वो ना तो देश डेवलप्ड है ना तो एडवांस्ड है, और जो येलो कलर में दिखाया गया है वो लेस डेवलप्ड कंट्री है, जिसमें कि इंडिया भी आता है इनकम के दृष्टिकोण से, और जो ऑरेंज कलर में दिखाया गया वो लिस्ट डेवलप्ड कंट्री है। अब एक क्वेश्चन बनता है, कैन इनकम बी ए मेजर ऑफ डेवलपमेंट, तो आंसर शुड बी नो को। व्हाई व्हाई इनकम कैन नॉट बी मेजर ऑफ ए डेवलपमेंट, द आंसर इज डिफरेंट कंट्रीज हैव डिफरेंट पॉपुलेशंस एंड डिफरेंट लेवल ऑफ द इनकम, सो कंपेयरिंग टोटल इनकम विल नॉट टेल अस व्हाट एन एवरेज पर्सन इज लाइकली टू अर्न। नाउ जो क्वेश्चन मैडम ने पूछा है उस क्वेश्चन पर हम पहुंच रहे हैं उसके आंसर पर, कि व्हाट इज द डिफरेंस बिटवीन मेन क्राइटेरियन यूज्ड बाय द वर्ल्ड बैंक एंड यूनाइटेड नेशंस इन क्लासिफाइंग डिफरेंट कंट्रीज। हम देख रहे होते हैं यहाँ पर कि डेवलप वर्ल्ड बैंक जो है, जिसे हम IBRD भी बोलते हैं, IBRD का मतलब है इंटरनेशनल बैंक फॉर रिकंस्ट्रक्शन डेवलपमेंट, अकॉर्डिंग टू वर्ल्ड डेवलपमेंट रिपोर्ट
जो उनका क्राइटेरिया है डेवलपमेंट का, वह है एवरेज इनकम। एवरेज इनकम के आधार पर वो देखा जाता है कौन सा कंट्री डेवलप्ड है, कौन सा कंट्री हाईली डेवलप्ड है, कौन सा कंट्री लेस डेवलप्ड है। इनकम एवरेज इनकम उसके लिए सीलिंग कर दी जाती है, जो आगे हम बताएंगे। UNDP यूनाइटेड नेशन डेवलपमेंट प्रोग्राम, ये ह्यूमन डेवलपमेंट रिपोर्ट के आधार पर, जो मैडम ने ह्यूमन डेवलपमेंट के बारे में क्वेश्चन पूछा है, अभी हम उसी पर आ रहे हैं। ह्यूमन डेवलपमेंट रिपोर्ट के आधार पर इनके जो क्राइटेरिया हैं, एवरेज इनकम के साथ साथ हेल्थ और एजुकेशन को भी इसके अंतर्गत रखा गया है। व्हाट इज एवरेज इनकम? एवरेज इनकम इज इक्वल टू टोटल इनकम डिवाइडेड बाय टोटल पॉपुलेशन। इट इज ऑल्सो नॉन एज पर कैपिटा इनकम। एवरेज इनकम ए मेजर ऑफ डेवलपमेंट, क्या एवरेज इनकम को हम एक मेजर ऑफ डेवलपमेंट के तौर पर एक्सेप्ट कर सकते हैं? तो वर्ल्ड डेवलपमेंट रिपोर्ट 2017 बतलाता है कि कंट्री विथ पर कैपिटा इनकम ऑफ $12,056 पर एनम एंड एवर आर कॉल्ड रिच कंट्री। ये रिच कंट्री के अंतर्गत आते हैं, जिसका कि पर कैपिटा इनकम $955 पर एनम और लेस है, उसको हम लो इनकम कंट्रीज के अंतर्गत लाते हैं, उसको मानते हैं। लेकिन व्हाट अबाउट इंडिया? इंडिया के बारे में क्या है? इंडिया का जो पर कैपिटा इनकम 2017 में था, वह है $1820 पर एनम। इसका मतलब है कि इंडिया जो है लो मिडिल इनकम कंट्रीज है, कंट्री है। एवरेज ऑल्सो हाई डिस्पेरिटी, इसी कारण से क्योंकि एवरेज में डिस्पेरिटी हाइड हो जाता है, जिसके कारण एवरेज को हम एक मेजर के तौर पर डेवलपमेंट का नहीं लेते हैं, क्योंकि तब हम ह्यूमन डेवलपमेंट पर आ जाते हैं। तो यहाँ एक शेड्यूल दिखाया गया है जिसमें दो कंट्री हैं, कंट्री ए कंट्री बी, और 5 महीने का वहाँ के सिटीजन का मंथली इनकम दिखाया गया है। तो कंट्री ए का जब हम देख रहे होते हैं, कहते हैं कि सभी जितने भी उसके इनकम हैं उसमें इक्वलिटी पाई जाती है लगभग, और एवरेज इनकम इसका 10,000 है। लेकिन कंट्री बी का अगर देखते हैं तो उसमें इक्वलिटी नहीं पाई जाती, इन इक्वलिटी पाई जाती है, 500 500, लेकिन एकाएक फिफ्थ मंथ में 48,000 हो जाता है, और लेकिन एवरेज इनकम इसका भी 10,000 है। लेकिन यहाँ सवाल ये उठता है कि दोनों का जब एवरेज इनकम 10,000 है, इसका मतलब अगर एवरेज को हम मेजरमेंट मान लें, मेजर मान लें डेवलपमेंट का, तब तो दोनों कंट्री डेवलप होना चाहिए। लेकिन यहाँ पर हम दोनों कंट्री की स्थिति एक जैसी होनी चाहिए, वहाँ के लोगों का जो हैप्पीनेस है एक तरह का होना चाहिए। लेकिन अगर हम आगे के स्लाइड को देखते हैं तो हम ये पाते हैं कि नहीं, कंट्री बी जो है वहाँ पर इनइक्वलिटी पाई जाती है, इसलिए कंट्री ए जो है, एक एक कंट्री के जो जनता है, व्यक्ति भी हैं, वो ज़्यादा हैप्पियर हैं देन कंट्री बी के। सो एवरेज इनकम इज नॉट ए मेजर ऑफ डेवलपमेंट। व्हाई डू वी यूज एवरेजेज हम यूज क्यों करते हैं, उसका क्या लिमिटेशन है? इसके बाद मैडम ह्यूमन डेवलपमेंट पर आ जाएंगे जी। डू वी यूज एवरेजेज, क्यों हम इसको एवरेज यूज करते हैं? तो व्हाइल टेकिंग टोटल इनकम एज कंपेरिजन, द टोटल पॉपुलेशन वेरीज फ्रॉम कंट्री टू कंट्री। बिग कंट्रीज हैव हायर वैल्यू देन स्मॉलर कंट्रीज, सो एवरेजेज आर टेकन। और व्हाट आर द लिमिटेशन ऑफ द एवरेजेज? एवरेजेज नेग्लेक्ट इन इक्वालिटी, सो द रियल सिचुएशन ऑफ इम्प्रूवमेंट इज नॉट रिफ्लेक्टेड। एवरेजेज आर नॉट यूजफुल फॉर कंपेरिजन बिकॉज दे हाइड डिस्पेरिटी। तो अब ये देखा गया कि भाई इनकम जो है, इनकम को भी हम मेजरमेंट के तौर पर सही नहीं मानते। एवरेज इनकम को भी अगर हम मेजरमेंट के तौर पर सही नहीं मानते, मेजर के रूप में डेवलपमेंट के लिए सही नहीं मानते, तो सही है क्या? किसको हम मेजर मान सकते हैं डेवलपमेंट का? तो इसके साथ एवरेज इनकम और प्लस अदर क्राइटेरियन, जैसे मोर इनकम, दिस इज द प्राइमरी गोल फॉर द डेवलपमेंट, और इसके साथ साथ अदर इम्पोर्टेंट गोल्स होना चाहिए, वह है लिबर्टी, रेस्पेक्ट, फ्रीडम, इक्वल ट्रीटमेंट, पीसफुल लाइफ एंड सिक्योरिटी। एवरेज इनकम और अदर क्राइटेरिया जो अभी बताया गया है कि ह्यूमन डेवलपमेंट के अंतर्गत आता है, इन्फेंट मोर्टेलिटी रेट, ये थर्स्ट एरिया ऑफ द ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स है, लिटरेसी रेट, एजुकेशन, हेल्थ फैसिलिटीज, ये सभी जो है थर्स्ट एरिया ऑफ द ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स है। तो उसके आधार पर अगर हम 3 स्टेट का एग्जांपल लेते हैं अपने कंट्री का, तो मैं देखता हूँ कि पर कैपिटा इनकम तो हरियाणा का सबसे ज्यादा है, केरला का उससे कम है, हरियाणा इज इन पोजीशन। लेकिन अगर उसके अलावे इन्फेंट मोर्टेलिटी रेट, लिटरेसी रेट, नेट अटेंडेंस रेशियो को अगर देखते हैं, तो केरला इज बेटर इन इन्फेंट मोर्टेलिटी रेट देन हरियाणा एंड बिहार। केरला इज बेटर लिटरेसी, इन लिटरेसी रेट इट इज दैट इज 94 विच इज बेटर देन हरियाणा एंड बिहार। उसी प्रकार से नेट अटेंडेंस रेशियो अगर देखते हैं तो केरला
बेटर है केरला में, केरला स्टेट में हेल्थ पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम और एजुकेशन सिस्टम सही ढंग से चल रहा है और ये एक डेवलप्ड स्टेट हमारे कंट्री का माना जाता है जी। तो ये जो बताया गया मैडम ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स के बारे में, द ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स इज ए स्टैटिस्टिक ऑफ थ्री इंडिकेटर्स यूज टू रैंक कंट्रीज इन देयर लेवल ऑफ ह्यूमन डेवलपमेंट। इसमें तीन इंडिकेटर्स इसके हैं, वो तीन इंडिकेटर्स कौन कौन से हैं, ग्रॉस नेशनल इनकम या एवरेज इनकम हम कह दें इसे, लाइफ एक्सपेक्टेंसी हेल्थ इशू ले लें, मीन ईयर ऑफ स्कूलिंग और पीपल एज 25 एंड अबव यानी इसको एजुकेशन के अंतर्गत ले लें, इसका मतलब एवरेज इनकम, हेल्थ एंड एजुकेशन, ये तीन जो है एचडीआई का ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स का थ्रस्ट एरिया है और उसी के आधार पर, ये तीन फैक्टर के आधार पर हम डेवलप्ड कंट्री और अंडर डेवलप्ड कंट्री के बारे में, लेस डेवलप्ड कंट्री के बारे में निर्णय लेते हैं। सर यहाँ पे बहुत ही ब्रीफ में आपसे जानना चाहूंगी, हम ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स की बात कर रहे हैं, व्हाई डू वी नीड ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स, के इस तरह के सर्वे की हमें जरूरत क्यों पड़ी सर? मैडम ऐसा है कि केवल इनकम एक फैक्टर नहीं हो सकता है व्यक्ति के डेवलपमेंट का या देश के डेवलपमेंट का। कभी कभी ऐसा होता है कि जैसे कि मनी कैन नॉट बाय ऑल दिस थिंग, देखिए मनी कैन नॉट बाय ऑल द गुड्स एंड सर्विसेज दैट वन नीड्स टू वेल, मनी जो है मनी कैन नॉट बाय ए पॉल्यूशन फ्री एनवायरमेंट और गुड हेल्थ, मनी कैन नॉट बाय पीस एंड सिक्योरिटी, मनी कैन नॉट बाय इक्वल ट्रीटमेंट इन द सोसाइटी, फ्रीडम, डिग्निटी एंड ऑनर इन देयर लाइफ। इसलिए इसके अलावे हेल्थ, अगर व्यक्ति हेल्दी बॉडी है, हेल्दी माइंड कहा जाता है, अगर व्यक्ति हेल्दी है वह भी डेवलपमेंट का फैक्टर हो सकता है, अगर व्यक्ति एजुकेटेड है, इसलिए इसके अंतर्गत जो बेसिक नीड्स है हेल्थ एजुकेशन ये सारे चीज को इसके अंतर्गत रखा गया है। इतना ही नहीं, जो हमारा फंडामेंटल राइट है जैसे फ्रीडम, फ्रीडम टू स्पीच, तो इस प्रकार से डिग्निटी, फ्रीडम, इस सबको इक्वल ट्रीटमेंट समाज में, सोसाइटी में, इन सबको इसमें रखा गया है। इसको रखने के लिए ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स की आवश्यकता पड़ती है मैडम। ओके जैसा, प्लीज कंटिन्यू सर। जी जी, तो ये व्हाट कंट्रीब्यूट टू द ह्यूमन डेवलपमेंट जो मैडम ने क्वेश्चन पूछा है, देयर आर मेनी इकोनॉमिक एज वेल एज नॉन इकोनॉमिक फैक्टर्स व्हिच कंट्रीब्यूट टू द ह्यूमन डेवलपमेंट, दीज आर द कंट्रीब्यूशन टू द ह्यूमन डेवलपमेंट। नंबर वन, लिविंग ए लॉन्ग एंड हेल्दी लाइफ टू हैव एजुकेशन, इंफॉर्मेशन एंड नॉलेज, एंजॉइंग ए डिसेंट स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग, enjoying basic fundamental rights like freedom, security and education, to have equality and enjoyment of human rights। अब HDI के आधार पर कौन सा कंट्री एडवांस है, कौन सा कंट्री हाईली डेवलप्ड है, कौन सा कंट्री लेस डेवलप्ड है, तो HDI एक्सप्रेस एज ए रेशियो बिटवीन 0 and 1, 0 and 1 के बीच में रेशियो देखा जाता है, हाईली डेवलप्ड regions वैल्यू क्लोजर टू वन, जो क्लोजर टू वन होता है वो हाईली डेवलप्ड होता है, जैसे इसमें ब्लू कलर से दिखाया गया है, ब्लू कलर से 0.85 टू 0.943 ये क्लोजर टू वन है, तो ये जितने भी ब्लू कलर से दिखाया गया है ये हाईली डेवलप्ड कंट्रीज हैं, लेकिन जो लेस डेवलप्ड रीजन्स होते हैं वो वैल्यू क्लोज, उसका वैल्यू होता है क्लोजर टू जीरो, क्लोजर टू जीरो के नीचे हम देखते हैं रेड कलर में जो है 0.286 टू 0.4, ये जो कंट्री हैं, जो ज़्यादातर साउथ अफ्रीका की ये कंट्री हैं, ये अफ्रीकन कंट्री हैं जो कि ये लेस डेवलप्ड हैं। इंडिया के बारे में ये येलो कलर में इंडिया है और इंडिया की जो स्थिति है वो मिडिल पोजीशन में है, ना तो लेस डेवलप्ड है ना हाईली डेवलप्ड है, ये मिडिल पोजीशन में इंडिया की स्थिति है। अगर हम रैंक देखें इंडिया का अदर कंट्री के साथ, जो इसके थर्स्ट एरिया जैसा मैंने बताया था, लाइफ एक्सपेक्टेंसी या एजुकेशन या हेल्थ, ये हम देखें तो इसके आधार पर यहाँ पर श्रीलंका, इंडिया, पाकिस्तान, म्यांमार, बांग्लादेश का एक शेड्यूल लिया गया है, जिसमें कि हम देखते हैं कि बांग्लादेश का ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स में बहुत ही अच्छा रैंकिंग है, 76 है, जबकि इंडिया का 130 है। और क्यों नहीं, अच्छा क्यों नहीं होगा, श्रीलंका का पर कैपिटा इनकम देखिए, हम इधर इंडिया, पाकिस्तान, म्यांमार, बांग्लादेश से काफ़ी ज़्यादा है। श्रीलंका में लाइफ एक्सपेक्टेंसी एट द बर्थ इन 2017 का अगर देखें तो श्रीलंका का सबसे ज़्यादा 75.5। उसी प्रकार से मीन ईयर ऑफ स्कूलिंग ऑफ पीपल एज 25 एंड एवर 2017 का यह आंकड़ा है, तो देखें श्रीलंका का यहाँ भी 10.9 है, जो सबसे जितने भी कंट्रियाँ दिखाए गए सबसे ज़्यादा और बेटर पोजिशन में है। देखिए श्रीलंका इंडिया, पाकिस्तान, म्यांमार और बांग्लादेश से बेटर पोजिशन में है।
वैसे इंडिया का भी पोजिशन पाकिस्तान म्यांमार बांग्लादेश से बेटर पोजिशन में है, लेकिन श्रीलंका से हम नीचे हैं। और भारत में प्रयास किया जा रहा है इसके लिए कि हम HDI हमारा पोजिशन अच्छा हो सके, उसके लिए प्रयास करते हैं। बॉडी मास इंडेक्स ये क्या होता है? BMI डिटरमाइंस ए पर्सन्स वेट इन रिगार्ड्स टू हिज हाइट। इसको निकालने का जो फॉर्मूला होता है बाय टेकिंग दिस फॉर्मूला BMI इक्वल्स टू वेट इन kg डिवाइडेड बाय हाइट स्क्वायर इन मीटर्स। और ये माना जाता है, सेलिंग कर दिया गया है कि BMI, इफ BMI इज लेस देन 18.5 देन इट इज ट्रीटेड अंडर वेट, BMI ग्रेटर देन 25 देन इट इज ट्रीटेड ओवर वेट। टेक एन एग्जाम्पल, रवि एक लड़का है जो 28 ईयर्स का है, उनका वेट 65 kg है, लेकिन उनकी लंबाई 1.4 मीटर है। तो उनका अगर हम ये फार्मूला अप्लाई करते हैं तो हम BMI निकालते हैं, निकलता है 33.16 विच इज ग्रेटर देन 25। इट मीन्स रवि जो है वो ओवरवेटेड है। सस्टेनेबल डेवलपमेंट या सस्टेनेबिलिटी ऑफ द डेवलपमेंट, ये आज का ये मॉडर्न कॉन्सेप्ट है, थर्ड जनरेशन का ये कॉन्सेप्ट है। आज के डेट में इस तरह का डेवलपमेंट ही एक रिलीवेंट है। और ये डेवलपमेंट के तीन एस्पेक्ट होते हैं। एक ये होता है कि हम ऐसा डेवलपमेंट करें जिसमें कि किसी भी प्रकार से इन्वायरमेंट को हम डैमेज ना करें, और दूसरा होता है कि हम प्रेजेंट जनरेशन का की आवश्यकताएं नीड तो फुलफिल करें लेकिन फ्यूचर जनरेशन की आवश्यकताओं को ध्यान में रखते हुए। ये तीन बातें इसमें ध्यान देने वाली बात है सस्टेनेबल डेवलपमेंट का। इसलिए अगर डिफिनेशन देना चाहें इसका एप्रोप्रिएट डिफिनेशन, तो इट मीन्स डेवलपमेंट शुड टेक प्लेस विदाउट डैमेजिंग द एनवायरमेंट एंड डेवलपमेंट इन द प्रेजेंट शुड नॉट कॉम्प्रोमाइज विद द नीड्स ऑफ द फ्यूचर जनरेशन। दिस इज द सस्टेनेबल डेवलपमेंट। एक बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन बनता है मैडम, और ये क्वेश्चन अक्सर सोचने वाली बात है कि द अर्थ हैज एनफ रिसोर्सेज टू मीट द नीड्स ऑफ ऑल बट नॉट एनफ टू सेटिस्फाई द ग्रीड ऑफ इवन वन पर्सन। महात्मा गांधी ने भी कहा है कि जो रिसोर्सेस होते हैं देश का वो जनता की आवश्यकताओं को पूर्ति करने के लिए होते हैं, जनता की लालच के पूर्ति करने, किसी व्यक्ति का लालच की पूर्ति करने के लिए नहीं होता है जी। अगर व्यक्ति को लालच है और वो अधिक से अधिक रिसोर्सेस अपने ही पास जमा करके रख लेता है और दूसरे को वंचित कर देता है, इससे ये डेवलपमेंट इससे इफेक्टेड होता है। इसलिए व्यक्ति को अपनी आवश्यकता के अनुसार ही रिसोर्सेज को यूज करना चाहिए, वाइजली यूज करना चाहिए, उसे वेस्ट नहीं करना चाहिए, और इसको जमा करके भी नहीं रखना चाहिए कि हम जमा करके स्टोर करके रख लें और दूसरे को वंचित कर दें। इसलिए ये कहा गया है कि द अर्थ हैज एनफ रिसोर्सेज, बहुत एनफ रिसोर्सेज अर्थ के पास में है जो कि हमारी आवश्यकता को फुलफिल कर सकता है, लेकिन किसी भी एक व्यक्ति के लालच को पूर्ति सेटिस्फाई नहीं कर सकता। तो इसका एक क्वेश्चन है कि हाउ इज दिस स्टेटमेंट रिलेवेंट टू द डिस्कशन ऑफ द डेवलपमेंट। एग्जैक्टली सर, हम यहाँ पे आपसे जरूर ये इन्फॉर्मेशन लेना चाहेंगे, लेकिन मैं आपको बता दूं कि वी हैव लेफ्ट विद 4 मोर मिनट्स इन दिस सेशन, तो हमारे पास 4 मिनट ही बचे हुए हैं सर सेशन के लिए। सर आई विल कंक्लूड मैडम विद इन 4 मिनट्स। ओके, आंसर इज डेवलपमेंट डज नॉट जस्ट डिपेंड्स ऑन द इकोनॉमिक फैक्टर्स ऑफ ए कंट्री। हमने अभी तो बोला है कि इकोनॉमिक फैक्टर पर निर्भर नहीं करता, केवल इनकम एवरेज इनकम को हम नहीं लेते हैं डेवलपमेंट के अंतर्गत, बट इट इज ऑल्सो डिपेंडेंट ऑन रिसोर्सेज अवेलेबल फॉर द पीपल ऑफ द कंट्री टू यूज। नेचुरल रिसोर्सेज आर नॉन रिन्यूएबल रिसोर्सेज एंड इट इज द रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ द पीपल टू यूज देम ओनली टू मीट देयर नीड्स एंड नॉट सेटिस्फाई देयर ग्रीड्स। ये नॉन रिन्यूएबल रिसोर्सेज होते हैं जनरली नेचुरल रिसोर्सेज, इसलिए अपनी आवश्यकता की पूर्ति के लिए ही इसे यूज करनी चाहिए, अपने लालच के लिए इसे स्टोर करके होल्डिंग करके नहीं रखनी चाहिए। इफ नेचुरल रिसोर्सेज आर नॉट यूज्ड वाइजली फ्यूचर जनरेशन मे नॉट बी एबल टू यूज देम फॉर देयर नीड्स व्हिच विल रिजल्ट इन द डाउनफॉल ऑफ द डेवलपमेंट ऑफ द कंट्री। अगर कोई व्यक्ति वाइजली इसे यूज नहीं करता, अगर जनता देश की जनता वाइजली यूज नहीं करते हैं नेचुरल रिसोर्सेज को, तो दिक्कत ये होती है कि फ्यूचर जनरेशन के जो व्यक्ति होंगे उनके नीड्स की आवश्यकता के फुलफिल करने के लिए हमारे पास रिसोर्सेज नहीं होंगे। जैसे एग्जाम्पल के तौर पर हम अगर कोयले को ले लें, तो आज देखिए कोयले की इतनी कमी है कि हो सकता है कि आने वाले समय में आने वाले जनरेशन के लिए कोयले को देखने को ना मिले, तो उसको कहीं म्यूजियम में जाकर देखना पड़ेगा किस तरह का कोयला हुआ करता था, कोयला हुआ करता था। तो ये डेवलपमेंट को हैम्पर करता है। सो इट इज सेड दैट द अर्थ हैज एनफ रिसोर्सेज टू मीट द नीड्स ऑफ ऑल बट नॉट एनफ टू सेटिस्फाई ग्रीड ऑफ इवन वन पर्सन। ये
लास्ट स्लाइड है मैडम. व्हाट इज नेशनल डेवलपमेंट एंड व्हाट आर द एस्पेक्ट कवर्ड अंडर नेशनल डेवलपमेंट. नेशनल डेवलपमेंट refers to the ability of a nation to improve the lives of the its citizens. Citizen ke jeevan ko, unke rahan sahan ko kaise improve kiya jaye. Under national development, the government decides what would be a fair and justice for all. Kyunki India is a welfare state, Indian government is a welfare government. To government ko decide karna padta hai ki janta ke liye kya fair aur justice hona chahiye. Ye under national development ke antargat. Under national development, only those programs and policies are implemented which would benefit a large number of the people. ये किसी व्यक्ति विशेष के लिए policies को इसके अंतर्गत लागू नहीं किया जाना चाहिए. Large number of society, large number of people के लिए जो program suitable हो, policies हो, उसी को implement किया जाता है under national development. Under national development, it is very important to decide about the conflicts and their solution. Under national development, we have to think whether there is a better way of doing things. जी, तो ये तो बात हुई नेशनल डेवलपमेंट की और समय हमें बिल्कुल इजाजत नहीं दे रहा है कि हम इस सेशन को आगे बढ़ाएं. यहाँ पर सर हम आपको बहुत बहुत धन्यवाद करते हैं कि आपने डेवलपमेंट इस टॉपिक पर इतनी अच्छी और विस्तार से जानकारी दी. आपका बहुत बहुत धन्यवाद. थैंक यू मैडम. थैंक यू. थैंक यू सो वेरी मच सर फॉर बीइंग विद अस. और डियर लर्नर्स एंड व्यूवर्स, अभी हम एक छोटे से ब्रेक पे जा रहे हैं. ब्रेक के बाद अपने एक और लाइव फोन इन प्रोग्राम के साथ हम हाजिर होंगे जो मैथमेटिक्स के स्टूडेंट्स के लिए है. आप कहीं मत जाइए, हमारे साथ बने रहिए. नमस्कार.